ऐसे रोड का हम लोग इंतजार कर रहे थे, है ना। दिमाग ही खराब हो जा रहा है पूरा रोड पे। ओहो भाई साहब, हे भगवान, ऐसे रोड अब उधर भी नहीं मिले। हम लोग जहां ऑफ रोडिंग करने गए थे ऐसे रोड तो मुझे उधर भी नहीं मिले, बट आज ऐसे रोड देखना पड़ रहा है।